हाय फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र। जैसा कि आप पहले से ही जानते हैं कि मैं हमेशा से क्या है एक टेक्निकल वीडियो लाता हूं आईटी इक्विपमेंट पे या नेटवर्क के ऊपर। आइए आज हम आपको यूटीपी केबल को कैसे कटिंग करेंगे और RJ45 कनेक्टर को कैसे कनेक्ट करेंगे। जैसा कि देखें दोस्त, ये हमारा क्या है RJ45 कनेक्टर है। इसको हम इसमें किस तरह से क्रिम्पिंग करेंगे, वायर को कैसे इस स्लीव को हटाएंगे, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखें, एक हमारे पास ये टूल रहता है दोस्त। इसको आपको फर्स्ट वाले में, ये देखें फर्स्ट वाले में डालें और डाल के ये सिंपली एक बार इसको राउंड कर दें और इसको हटा दें। हटाने के बाद ये देखें ये निकल जाएगा। निकलने के बाद आपको ये, अगर आपको लगे कि ये केबल थोड़ा छोटा पड़ रहा है तो आप क्या है थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये देखें, ये कटिंग किया, ये निकल गया। अभी इसको क्या है इसकी मदद से ये देखें, ये यहाँ पे कटर है दोस्त, इससे हम इस प्लास्टिक को काट लेंगे। काटने के बाद अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपको कौन सा कलर कोडिंग यूज हो रहा है। जहाँ तक स्टैंडर्ड कलर कोडिंग है दोस्त वो है 568 ब्रेवो। तो मैं आज आपको 568 ब्रेवो के बारे में बताऊँगा। अगर कलर कोडिंग के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरा वीडियो में जाके देख सकते हैं। तो ये देखें, सबसे पहले क्या है, जितने भी केबल हैं इसको 1 to 1 ठीक कर लें, इसे निकाल लें। बहुत ही आसान है दोस्त, करेंगे तो क्या है आसानी से ये हो जाएगा। अभी देखिए, सबसे पहले हमारा है वाइट ऑरेंज कलर कोडिंग है। ये वाइट ऑरेंज फिर है दोस्त वाइट ग्रीन, ये हमारा वाइट ग्रीन हो गया। वैसे इसको क्या है पकड़ के भी रखें, ये वाइट ग्रीन ब्लू, ठीक है, वाइट ब्लू ग्रीन, ठीक है, वाइट ब्राउन। तो ये कलर कोडिंग आप गूगल पे भी देख सकते हैं। और इसको इस केबल को ऐसे कर सकते हैं। अगर इसको और ज़्यादा ठीक करना है दोस्त, या तो पेंसिल ले लें, ये तो मैं फ़िलहाल इसको ले रहा हूँ। आप क्या करें देखें, ऐसे कुछ मदद से इसको पहले आप, ये सब आपको क्या है कोई भी टेक्निकल वीडियो पे नहीं बताएगा। ये सब क्या है दोस्त, इसको सीधा करने का अपना देसी तरीका ढूंढना पड़ेगा। और ये देखें वाइट ऑरेंज एक बार ऐसे करके आप मिला भी ले, वाइट ऑरेंज वाइट ग्रीन ब्लू, वाइट ब्लू ग्रीन, वाइट ब्राउन। जब ये पूरा स्टेट हो जाए, ये देखें, इसके बाद इसकी मदद से ये देखें एक बार में ही काटने की कोशिश करें दोस्त। यहाँ पे रखें और ये देखें कट गया। उसके बाद ये कनेक्टर को इस ऐसे लें और इसको आराम से ये डाल दें। ये देखें डल गया। और इसको क्या है डालने के बाद ये देखें दोस्त पूरा केबल ये देखें आ गया। अब इसको क्या करेंगे हम, एक क्रिम्पिंग टूल की मदद से ये देखें इसमें इसको इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद क्या है दोस्त, ये देखें एक आवाज़ करना चाहिए कट। ये देखें अभी हमारा ये केबल अब ये खींचेगा नहीं। ये देखें ये हमारा बन के तैयार हो गया। ये क्या है थोड़ा सा इसलिए बच गया दोस्त, अगर आप थोड़ा सा केबल छोटा काटते तो ये बिल्कुल अंदर चला जाता। तो इस तरह से क्या है आप यूटीपी केबल को RJ45 कनेक्टर के साथ ये टूल की मदद से पंच कर सकते हैं दोस्त। अगर ये टूल आपके पास नहीं है तो नहीं कर सकते। तो आप देखें इसका भी बहुत इम्पोर्टेंस है दोस्त, इसके साथ ये मिलता है फ्री में। तो आप इसको भी रखें। इसको मैं शॉर्ट वीडियो में बताया भी हूँ आपको कि इसको क्या बोलते हैं, क्रिम्पिंग टूल इसी को बोलते हैं दोस्त। और ये स्लीव कटर इसका स्लीव को हटाने के लिए है। ये इससे फ़ायदा ये है कि इसके अंदर का केबल इससे कटता नहीं है दोस्त। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह और भी टेक्निकल वीडियो मैं आपको देता रहूँगा। और कुछ भी चाहिए तो मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपको पक्का बताने का कोशिश करूँगा। मेरा चैनल का नाम है दोस्त चंडी माँ टेक चैनल IT सोल्यूशन क्लास। इस पर बहुत सारा वीडियो IT से रिलेटेड है, प्रिंटर से रिलेटेड है। अगर किसी को चाहिए तो देख सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।